हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं नवीद और आप देख रहे हैं नवीद व्लॉग। तो आज का व्लॉग हम वाटरफॉल जा रहे हैं देखने के लिए। तो आज का व्लॉग बहुत ही बढ़िया होगा, तो इस व्लॉग में एंड तक बने रहें। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम वीडियो को स्टार्ट। सो फाइनली गाइस, हमने फ्रेंड्स को पिकअप कर लिया, तो अब हम यहाँ से निकलने लगे। इन भाई साहब को तो आप जानते ही हैं, ये पहले व्लॉग में भी आए हुए हैं, निशु मिर्जा, और ये हमारे साकिब भाई हैं। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहें, ये वीडियो बहुत ही बढ़िया होगी आज, तो बहुत इंजॉय होगा इस वीडियो में। एक भाई साहब हमारे ये आ रहे हैं, इन्होंने सबसे लेट किया है, सबसे लेट आए ये। तो गाइस, हम यहाँ पे पिछले 1 घंटे से ट्रैफिक जाम में फंसे हुए हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कितना ट्रैफिक जाम है यहाँ। ये देखिए ट्रैफिक जाम, और बारिश भी यहाँ पे स्टार्ट है, बहुत ही लंबा जाम लगा हुआ है। पिछले 1 घंटे से हम यहीं पे रुके हुए हैं, गाड़ियों की डबल लाइन लगी हुई है। भाई साहब, यहाँ पे रोड की हालत देखो, हमारे JNK की रोड की हालत देखिए आप। सो फाइनली गाइस, हम यहाँ पे पहुँच चुके हैं। तो यहाँ से हमें थोड़ी ट्रैकिंग करनी पड़ेगी, थोड़ा ही दूर है यहाँ पे। तो अब आपको नीचे चल के वाटरफॉल का शॉट्स बताते हैं, तो वीडियो में बने रहें। सो गाइस, आज बारिश बहुत है यहाँ पे, बारिश में हमें ट्रैकिंग करनी पड़ेगी थोड़ी, फिर जाके नीचे वाटरफॉल पे पहुँचेंगे। तलवार बाजी खेली जा रही है। सो फाइनली गाइस, हम वाटरफॉल के पास पहुंच चुके हैं। तो मैं आपको इसके कुछ सिनेमैटिक शॉट्स बताता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगेगी, और वीडियो को एंड तक जरूर देखें।
सो गाइस अब यहाँ पे हमारे कुछ खाना बनाने का प्रोग्राम है, तो मैं आपको इसकी पूरी वीडियो बताता हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहे हैं। सो फाइनली गाइस आज का व्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। तो हम अपने भाई से पूछ लेते हैं कि आज का टूर उनको कैसा लगा। बहुत अच्छा लगा, बस थोड़ी बारिश थी उसकी वजह से थोड़ा सिस्टम खराब हो गया, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा हमें एंजॉय लिया यहाँ पे आके। तो हम साकी भाई से पूछते हैं, साकी भाई को कैसा लगा। It was nice and some experience to travel and explore all these things. तो साकी भाई आपको बहुत ही बेहतरीन लगेगा तो साकी यहाँ भाई पे आके। सब्सक्राइब के बारे में क्या बोलना चाहते हैं आप? सब्सक्राइब के बारे में कुछ बोलिए। मैं कहना चाहूँगा कि आप मेरे भाई के चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू। सो गाइस कमेंट सेक्शन में जरूर बताना मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक